हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल सुंदर पाठशाला एंड आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं भाई थंबनेल की DSSB रिजल्ट अपडेट। तो आज हम बात करेंगे DSSB TGT रिजल्ट्स जो हमारे पेंडिंग हैं उनके बारे में, उनका रिजल्ट कब तक आ सकता है और क्या अपडेट DSSB द्वारा अब तक दी गई है इसके बारे में, और कितने रिजल्ट आ चुके हैं, कितने पेंडिंग है और कितने पर कोर्ट केस है। तो वो सारी बात आज हम करेंगे और आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। तो ये देखिए भाई DSSB एग्ज़ाम रिजल्ट लेटेस्ट अपडेट जो है ये DSSB द्वारा एक्स हैंडल पर दी गई है और इसमें क्या क्या अपडेट हैं, क्या क्या बताया गया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्टेटस ऑफ रिजल्ट्स। मार्क्स रिलीज्ड ऑलरेडी रिलीज डिक्लेयर्ड, यानी कि जो रिजल्ट आ चुके हैं कब तक, 27/3/2026 तक जो कितने पोस्ट कोड के रिजल्ट आ चुके हैं भाई, 70 के। और 20 अप्रैल 2026 तक कितने रिजल्ट्स आ चुके हैं आपके, कितने पोस्ट कोड के, तो 81 के। और 13 मई 2026 तक कितनों के आ चुके हैं भाई, तो 98 के। ठीक है, तो 13 मई 2026 तक जो पोस्ट कोड हैं कितने जिनका रिजल्ट आ चुका है, तो 98 का आ चुका है भाई। एंड रिजल्ट्स टू बी रिलीज्ड इन फेज्ड मैनर फ्रॉम अप्रैल जून 2026, यानी कि अप्रैल से जून जो है कितने रिजल्ट आए अब तक आपके, तो 27/3/2026 तक 46 आए हैं, 20 अप्रैल 2026 तक 35 और 13 मई तक आपके 18 ये रिजल्ट्स आपके आए हैं। और साथ में इसमें लिखा है मार्क्स ऑफ TGT पोस्ट कोड लाइकली टू बी रिलीज्ड बाई 31 मई 2026 इन फेज्ड मैनर। ठीक है, 1 पोस्ट कोड 40/24 PTI मेल रिजल्ट ऑन होल्ड एज पर रिक्वेस्ट ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर। यानी इन्होंने कहा है कि आपका जो भी TGT के पेंडिंग रिजल्ट्स हैं, आपके पोस्ट कोड हैं, उनका 31 मई तक रिजल्ट आ सकता है आपका, ये इन्होंने बताया है। और एक जो आपका 40/24 PTI मेल का रिजल्ट है वो अभी होल्ड पर है, क्योंकि कुछ अपना डिपार्टमेंट ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर ने कुछ रिक्वेस्ट करी है। और रिजल्ट सब्जेक्ट टू पेंडिंग कोर्ट केसेस, तो भाई 6 हैं, 6 पोस्ट कोड ऐसे हैं जिन पर अभी कोर्ट केस चला हुआ है। तो कोर्ट केस क्लियर होने के बाद ही उनका रिजल्ट देखने को मिलेगा भाई। उसके बाद हम बात करते हैं एग्जामिनेशन फॉर 17 पोस्ट कोड बाउंस ऑफ 12 वैकेंसीज अंडर टायर 2 एग्जामिनेशन स्कीम हेल्ड इन जनवरी-दिसंबर 2025, यानी कि जनवरी से 2025 तक जो एग्ज़ाम हुए थे टायर 1 और टायर 2 जो है उनके कब तक होंगे। तो टायर 1 रिजल्ट डिक्लेयर्ड भाई 27 मार्च 2026 तक जो है 13 पोस्ट कोड का आ चुका है और 20 अप्रैल 2026 तक भी 13 का आया था भाई। और 13 मई 2026 तक 15 पोस्ट कोड का रिजल्ट आ चुका है टायर 1, जिनका टायर 2 होना है, यानी कि स्किल टेस्ट वगैरह जिनके होने हैं। रिजल्ट्स लाइकली बाई मई 2026। देखिए भाई अभी तक जो रिजल्ट्स आए हैं आपके 27/3/2026 तक 4 आए हैं और 20/4/2026 तक 4 और 13 मई 2026 तक 2, यानी टोटल 17 पोस्ट कोड। और उनमें साथ में ये लिखा हुआ है कि आपका जो 802/24, 74/24 एंड 821/24 स्किल टेस्ट जो है लाइकली टू बी शेड्यूल्ड इन जून जुलाई 2026, यानी कि जो आपके दास 4 हैं उनके और अदर जो पोस्ट कोड इसमें दिए गए हैं उनके जो टाइपिंग टेस्ट वगैरह हैं टायर 2 हैं वे जून जुलाई में आपके लिए जा सकते हैं, तो अपनी तैयारी रखिएगा। रिजल्ट्स बाई 31 मई 2026 सब्सिक्वेंटली स्किल टेस्ट विल बी शेड्यूल्ड, यानी कि जिनका 31 मई तक रिजल्ट आएगा उनका भाई जो स्किल टेस्ट हैं को शेड्यूल्ड हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया कब तक। ठीक है, तो ये जो अपडेट है ये DSSB द्वारा दी गई है, कितने रिजल्ट आ चुके हैं, कितने पेंडिंग है, कितने पर कोर्ट केस है और स्किल टेस्ट आपका कब तक लिया जाएगा। तो सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा यहाँ पर TGT पोस्ट कोड का है। तो TGT पोस्ट कोड जो है वो सीटेट वाला मैटर आपका लगभग ख़त्म हो चुका है, उनका सॉर्ट आउट हो चुका है। तो अब 31 मई तक जो है TGT के रिजल्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं जो भी पेंडिंग है। तो 31 मई तक का वेट कीजिए, इन्होंने कहा है 31 मई तक लगभग इनका कहना है कि हम सारे TGT पेंडिंग रिजल्ट्स आउट कर देंगे, जो ई-डोजियर के लिए मार्क्स होते हैं वे रिलीज़ कर दिए जाएंगे। तो आपका TGT को लेकर जो भी संशय बना हुआ था भाई वो DSSB ने कि इस एक पोस्ट के जरिए आपको लगभग थोड़ा सा आराम दिया, ये इतना कितना सच है अब तो ये टाइम आने पर ही पता चलेगा, लेकिन ये फेक नहीं है, ये उनके एक्स हैंडल पर
दिया गया उनके द्वारा। ठीक है भाई, तो रिजल्ट्स आपके बहुत जल्दी आने वाले हैं। लगभग सारे रिजल्ट्स आ चुके हैं, टीजीटी के पेंडिंग हैं, तो वो भी 31 मई तक का टाइम उन्होंने दिया है। तो देखते हैं कितने टीजीटी रिजल्ट्स जो पेंडिंग है कितने आते हैं 31 मई तक। तो यही एक महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुंचानी थी। तो अपने तैयार रहिए भाई, आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है टीजीटी का। और ये टाइपिंग वाले अपने टाइपिंग करते रहें ज़ोरों शोरों से, क्योंकि जून जुलाई में आपका शेड्यूल कभी भी जारी किया जा सकता है। तो अपना टाइपिंग ज़ोरों शोरों से तैयार रखिए भाई। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं, बाकी अलग वीडियो बनाएंगे भाई। कोई भी अपडेट आती है तो इस वीडियो में इतना ही। जब तक के लिए सभी भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार, जय श्री राम।